الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين باب ما يحذر من زهرة الدنيا والتنافس فيها قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني اسماعيل بن ابراهيم بن عقبة عن موسى بن عقبة قال ابن شهاب قال حدثنا عروة بن زبير ان المسور بن مخرمة اخبره ان عمر بن عوف هو حليف لبني عامر بن لبيه كان شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث ابا عبيدة ابن الجراح الى البحرين ياتيها بجزيتها وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو سالها اهل البحرين وامر عليهم العلاء ابن الحضرمي فقدم ابو عبيدة بمال من البحرين فسمعت الانصار بقدومه فوافته صلاة الصبح مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما انصرف تعرضوا له فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم وقال أظنكم سمعتم بقدوم أبي عبيدة وإنه جاء بشيء قالوا أجل يا رسول الله قال فأبشروا وأملوا ما يسركم فوالله ما الفقر أخشى عليكم ولكن اخشى عليكم ان تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها وتلهيكم كما الهتهم امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب الرقاق میں ایک باب لگایا چیپٹر لگایا ہے باب ما یحذر من زہرۃ الدنیا والتنافس فیہا دنیا کی بہار اور اس کے چمک دمک سے اور دنیاوی چیزوں میں ایک دوسرے سے بڑھنے سبقت کرنے سے پرہیز کرنے کا بیان اس سلسلے میں ایک لمبی حدیث امام بخاری نے نقل کی ہے میں راویوں کا تذکرہ چھوڑتے ہوئے حضرت عروہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ جو راوی ہے جس بیان کرتے ہیں میں ان سے بات شروع کرتا ہوں حضرت عروہ ابن زبیر یہ بنی عامر کے حلیف ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ جنگ بدر میں شریک تھے کہا کیا ہے کان شہید بدرم مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر کے میدان میں شامل تھے بعث ابا عبید بن الجراح الی البحرین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بحرین ایک ملک ہے بحرین بھیجا کیوں بھیجا یاتی بجزیتہا تاکہ وہاں سے جزیہ ٹیکس کا مال وصول کر کے لے آئے وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو سالہ اہل البحرین اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحرین والوں سے صلح سلامتی کی بات کر چکے تھے یا آپ کا باہم مشورہ ہو چکا تھا کہ میرا کوئی آدمی جائے گا اور تم اس کے ساتھ میں جزیہ ٹیکس بھیج دینا صلح کر لی تھی آپ وَأَمَّرَ عَلَيْهِمُ الْأَلَىٰ اِبْنَ الْحَزْرَمِ بحرین والوں پر علا حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گورنر یا حاکم بنا کے بھیج دیا تھا فَقَدِمَ أَبُو عُبَيْدَ بِمَالٍ مِّنَ الْبَحْرَيْنِ تو ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحرین سے جزیہ اور ٹیکس کا مال لے کے مدینہ آ گئے فَسَمِعَتِ الْأَنصَارُ بِقُدُومِهِ اور انصار مدینہ نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے کی خبر سن لی
उनको पता चल गया तो तशरीफ ले आए। फवाफतु सलातु सुबह मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अनसार के लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फजर की नमाज पढ़ी। फलम्मन सरफा, फिर जवाब नमाज से फारिग हो गए, तअर्रदु लहू, तो ये अनसार मदीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ गए। फतबस्सम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीन रआहु, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के अनसार को देखा कि फजर में इतनी बड़ी तादाद में सब तरफ से लोग आए हुए हैं, अलग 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 इलाके में मस्जिदें हैं, सब एक साथ इस मस्जिद में आए हुए हैं, फतबस्समा, तो आप मुस्कुराने लगे। वकाल और फरमाया, अज़ुन्नुकुम समेतुम बिक़ुदूमे अबी उबैदा, मैं समझ रहा हूँ कि तुमको अबू उबैदा के आने की खबर मिल गई है। वइन्नहु जा बिशैइन, और साथ साथ अबू उबैदा जो चीज़ ले के आए उसके बारे में तुमको मालूमात हो चुकी है, मुझे मालूम है, मैं समझ रहा हूँ। قال وجل يا رسول الله, तो अंसारियों ने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल, बिल्कुल सही बात, ऐसी बात है कि अबू उबैदा इब्न जर्राह के बारे में खबर मिल चुकी है कि माल ले करके, जिजिया टैक्स का माल वसूल करके मदीना तशरीफ़ ले आए। قَالَ, तो आपने फरमाया, فَأَبْشِرُوا, खुश हो जाओ, وَأَمِّلُوا مَا يَسُرُّكُمْ, और उस चीज़ की उम्मीद रखो जिसके जिससे तुम खुश हो जाओ, ये जो जो चीज़ तुमको खुश कर दे उसकी उम्मीद भी रखो। फवल्लाही मल फ़क्र अख्शा अलैकुम, अल्लाह की कसम, मैं तुम पर फ़कीरी का खौफ नहीं खाता हूँ, वलाकिन अख्शा अलैकुम अन तुबसत अलैकुम अद्दुनिया, लेकिन मुझे डर है तुम्हारे बारे में कि तुम्हारे पर दुनिया को कुशादा कर दिया जाएगा, माल दौलत बहुत ज़्यादा आ जाएगी। कमा बुसितत अला मन काना क़ब्लकुम, जिस तरह तुमसे पहले वाले लोगों पर दुनिया को कुशादा कर दिया गया था, यानी माल दौलत का अंबार लगा दिया गया था। फतना फसूहा कमा तना फसूहा, तुम लोग उसी तरह एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करोगे माल के मामले में, जिस तरह तुमसे पहले लोग माल के मामले में एक दूसरे से आगे पीछे आगे बढ़ चुके हैं, आगे बढ़ने की कोशिश कर चुके हैं। वतुल्हीकुम कमा अलहतहुम, और ये दुनिया की दौलत तुम्हें उसी तरह गाफिल कर देगी जिस तरह उनको दुनियावी दौलत ने गाफिल कर दिया था। इस हदीस में बहुत सारी बातें बयान की गई है। पहली चीज ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ बशारतें और खुशखबरियाँ सुनाई, फुतूहात इस्लामिया का तस्किरा भी किया है, कसरत के साथ माल दौलत की फरावानी होने का जिक्र भी किया है, साथ साथ फकीरी का भी तस्किरा है और अमीरी का भी जिक्र है। अलावा भी जिस खदशे का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजहार किया वो चीज़ बतौर ख़ास सामने रखने की है, उसकी विदात आ रही है। अबू उबैदा इब्न जर्रा रदी अल्लाह तआला एक सहाबी रसूल है, जलील कदर सहाबी है, या शर मुबशरा में भी है, वो दस सहाबी जिन्हें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी दुनिया में दी है उनमें से ये है। इनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहरैन नामी मुल्क में भेजा था कि तुम वहाँ जाओ और वहाँ से जिजिया और टैक्स की जो रकम वहाँ जमा करके रखी हुई है तुम उसे ले कर चले। उस वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहरैन का गवर्नर या हाकिम बनाया था हजरत अला अल हदरमी रदी अल्लाह तआला ने, वो जमा करके रखे हुए थे, इनको भेजा गया कि वहाँ से तुम लेके आ जाओ। सहाबा किराम इसके तस्करा हो चुका था कि हजरत अबू उबैदा को भेज दिया गया है, माली एतबार से हम लोग कमज़ोर हैं लेकिन वहाँ से कुछ माल ज़रूर आएगा, जब माल आएगा तो ज़ाहिर सी बात अल्लाह के नबी सब अपने पास रखेंगे नहीं, उनको तकसीम किया जाएगा, तो जिनको ज़्यादा ज़रूरत होती है वो कोशिश करते हैं कि पहले हमको मिल रहा है। अब इंतज़ार में सहाबा थे, गरीबी थी, फ़कीरी थी, मामला मोहताजी का भी था, तो इंतज़ार में थे। जब रात में ख़बर मिल गई कि रात ही में हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला आ गए हैं, तो इन लोगों को ख्याल भी हुआ कि सुबह सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल लेना चाहिए,
ताकि सुबह जितना जल्दी मुमकिन हो सके हमें माल मुयसर हो जाए, माल मिल जाए। उसी का तस्करा करते हुए किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहरान वालों से सुलह कर ली थी कि ठीक है भाई तुम यहाँ रहो, लेकिन तुमको जिजिया और टैक्स देना है, वसूल करने के लिए आएंगे, जब भी आएंगे उनको पहुँचा देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से भेजा हुआ हजरत अबू उबैदा इब्न जर्रा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु माल लेकर आ गए, लेकर रात में आए। अब जाहिर सी बात है रात ही में आए, छोटा मदीना कोई बहुत बड़ा इलाका तो नहीं था, छोटा था। अब उस रात में कोई आए सामान उमान ले करके तो पता चल ही जाता है, तो लोगों को पता चल गया कि हजरत अबू उबैदा तशरीफ ले आए। फसमियतिल अनसार बिकुदूमिही, अनसार ने हजरत अबू उबैदा के आने की खबर सुन ली। क्या किया? फवाफतु सलातुस्सुबह मा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फजर की मुकम्मल नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद दरशबाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए, जिक्र अस्कार में लगे। उसके बाद जो सहाबा अनसार मदीना थे जो इधर दूर दराज से भी आए हुए थे, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुए। घर से बात इधर उधर हो तो सामने साथ देखा ना, देखना ना हो सके तो सामने आ गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी देखा, फतबस्समा, तो आप मुस्कुराने लगे। किस बात में मुस्कुराए? कि इन्हें माल की आमद की खबर मिल चुकी है, इसलिए माल लेने के लिए जल्दी से आ भी गए। आपने उसे बुरा नहीं समझा कि वह जरूरत है, देना ही देना है, रखा क्यों जाएगा कि हमारे पास माल सड़ता रहे परवाह नहीं है, जब जाएगा दे दिया जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल कुछ और ही था, सामने माल आता फौरन ख़त्म करो, ज़रूरतमंद तक वो चीज़ पहुंचा दी जाती थी। लेकिन आपने क्या कहा? अजुन अजुन्नुकुम समेतुम बेकुदूम अबी उबैदा, मैं समझ रहा हूँ तुम लोग इतना सुबह सुबह जो सामने दिख रहे हो इसका मतलब है कि अबू उबैदा के आने की तुमको खबर मिल गई है। और इसी पर बस नहीं है, वह इन नहू जा बिशई, अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुछ ले के भी आए हैं, इसकी भी खबर तुमको मिली है। वो खाली हाथ तो नहीं आए, वो खुद भी आ गए हैं और साथ साथ कुछ माल वगैरह भी लाए हैं, तुमको इसकी खबर मिल गई है, इसीलिए इतना सुबह सुबह दिख रहे हो। साहबा ने बाद तकरार किया, दाएं बाएं कोई बहाना नहीं बनाया, नहीं ऐसा वैसा नहीं है, आमतौर से मिजाज मनों का होता है, कुछ भी बहाना बना दिया। साहबा ने सीधी सीधी बात की, अजल या रसूल अल्लाह, बिल्कुल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात यही है, हमें खबर मिली है कि माल लेके हजरत अबू उबैदा तशरीफ ले आए, इसलिए फजर की नमाज भी आपसे मुलाकात कर ले रहे। उस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बयान दिया है उसे याद रखने की चीज़ है। क्या फरमाया? फअबशिरु व अमिलु मा यसुरुकुम, खुश हो जाओ। किस बात से? इस बात से खुश हो जाओ कि हजरत अबू उबैदा सही सालिम तशरीफ ले आए। इस बात से खुश हो जाओ कि अबू उबैदा इब्न जर्रा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु माल लेके भी आए। व अमिलु मा यसुरुकुम, और फिर मैं आरजू करो, उम्मीद रखो ऐसी चीज की जो तुमको खुश भी कर दे। या दो मुराद, एक तो यह है कि माल जब लेके आए तुमको माल मिलेगा भी, दूसरी खुशखबरी इस बात की है तुम इसका इंतजार भी करो, आरजू और तमन्ना भी करो कि बहुत जल्द मुल्क पर मुल्क फतह होने वाला है, फुतुहात इस्लामिया का सिलसिला शुरू होने वाला है, और नतीजे में जहां जहां मुल्क का मुल्क में फतह होता जाएगा वहां से माल का भी अंबार आना शुरू हो जाएगा। तो खुश हो जाओ कि इस्लामी ममालिक में इजाफा होगा, फुतुहात इस्लामिया की तादाद, फुतुहात इस्लामिया हासिल होगी, और साथ साथ माल तो मिलना ही है, उसकी भी खुशखबरी तुम्हें सुना दी जाती है। खुश हो जाओ और इंतज़ार भी करो, उम्मीद भी करो। उस पर आपने क्या बयान दिया? आज आदमी को माल मिलता है बड़ा खुश होता है। क्या फरमाया? फवल्लाही मल फ़क्र अख्शा अलैकुम, अल्लाह की कसम मैं तुम्हारे पर फ़कीरी का डर नहीं रखता हूँ। ऐसा नहीं कि तुम मोहताज और कल्लाश हो जाओगे, तुम फ़कीर हो जाओगे, बेदस्तपा हो जाओगे, तुम्हारे पास माल दौलत की बिल्कुल कमी हो जाएगी, हमें इसका कोई गम नहीं, इसका कोई डर नहीं। क्यों? मुल्क पर मुल्क फतह होगा तो माल का तो अंबार लगेगा,
माल में कमी नहीं आएगी। और आपने फरमाया ऐसी चीज है कि तुमसे पहले जो लोग भी गुजर चुके हैं यहूद व नसारा या दिगर अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले अफराद, उनके अब माल दौलत की फरावानी हो गई थी। शुरू शुरू में हालात तो बड़े खस्ता और ख़राब थे, परेशानी बहुत थी, माली एतबार से इंसान परेशान थे, कमज़ोर थे। लेकिन बाद में जो मुल्कों के फतवाहत का सिलसिला शुरू हुआ तो माल दौलत में इजाफा दर इजाफा होता चला गया। इसलिए फरमाया, पेशीन गोई फरमाई कि गरीबी का मुझे डर नहीं है कि तुम गरीब हो जाओगे, मुफलिस व कल्लाश हो जाओगे, तुम आज तो दरमादा हो जाओगे, माली एतबार से परेशान हो जाओगे, बोरानी कैफियत के अंदर मुबतला हो जाओगे, मुझे इसका डर नहीं है। डर किसका है? उस डर को याद रखना है। वलाकिन नक्शा अलैकुम अन तुबसत अलैकुम दुनिया, लेकिन मुझे डर लगता है कि तुम्हारे ऊपर दुनिया को कुशादा कर दिया जाएगा, यानी दुनियावी एतबार से माल दौलत की फरावानी हो जाएगी, बुहरानी कैफियत का खात्मा हो जाएगा और माल दौलत का अंबार लग जाएगा। फिर उसके बाद क्या फरमाया? कमा बुसितत अला मन कान कबलकुम, जिस तरह तुमसे पहले वालों पर दुनिया कुशादा कर दी गई थी, कशाइश का सामान पैदा हो गया था, माल दौलत की कसरत हो गई थी, आराइश और जेबाइश के सारे सामान उसे मुयस्सर और फराम हो गए थे, उस तरह तुम्हारे साथ भी बर्ताव होगा, तुम्हारे पास भी माल दौलत ज्यादा आएगी। फिर यह भी फरमाया, फतना फसूहा कमा तना फसूहा, उस माल के हासिल करने के लिए जिस तरह लोगों ने आपस में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश की, बिल्कुल उसी तरह तुम लोग भी माल के हासिल करने में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। दूसरा तनाफुस का माना किया, जिस तरह माल के हुसूल के लिए दूसरे लोगों ने एक दूसरे के लिए हसद किया, जलन किया, उस तरह तुम भी माल की बुनियाद पर एक दूसरे से हसद और जलन करोगे। उसका नतीजा क्या होगा? वतुल्हीकुम कमा अलहतहुम, जिस तरह उन लोगों को इस हसद ने, माल के मुतालिक एक दूसरे से तनाफुस ने, आगे बढ़ने के जज्बा ने हलाक को बर्बाद कर दिया, तुम्हें भी हलाक को बर्बाद कर दिया जाएगा। अब एक चीज याद रखिए, एक है फकीरी और एक है अमीरी। फकीरी का भी नुकसान है और अमीरी का भी नुकसान है। आपके इस बयान के मुताबिक फकीरी का नुकसान कम होता है और अमीरी का नुकसान ज्यादा होता है। माल किसी के पास कम है तो माल की कमी से दुनियावी नुकसान होता है और माल की ज्यादती से दीनी नुकसान होता है। कैसे? इसको समझने की जरूरत है। बहुत से लोग इसे कहेंगे कि ज्यादा माल होगा ज्यादा खर्च करेंगे, तो सब हजरत उस्मान इब्न अफ्फान नहीं हो जाएगा, सब हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ नहीं हो जाएंगे, बल्कि माल आने के नतीजे में इंसान का मिजाज अर्शी मुअल्ला पे चला जाता है। वो अपने से कमतर लोगों को देखना ही गवारा नहीं करता, वो गरीबों को मसलना चाहता है, उनके रहने सहने का अंदाज बदल जाता है, उसके खाने पीने की कैफियत तब्दील हो जाती है, उसके कर्र फर्र और शान और शौकत एक अजीब अंदाज के बन जाते हैं। और बतौर खास जो इंसान नया नया माल देखता है उसके मिजाज में और ज्यादा तुरसी चली जाती है। तो आपने क्या फरमाया? मुझे फकीरी का डर नहीं है कि तुम गरीब मोहताज रहोगे, बल्कि तो बिलाद इस्लामिया की फतूहात का सिलसिला जारी होगा, माल तो तुम्हारे पास आएगा ही, लेकिन जब माल आएगा तो उसका अंजाम कितना खतरनाक होगा, उस खतरनाकी का उस खतरनाकी को मैं महसूस कर रहा हूं। अब देख लीजिए, इसीलिए उलमा ने लिखा है कि फकीरी का जरर और नुकसान कम होता है, अमीरी का जरर नुकसान ज्यादा होता है। तजर्बात की दुनिया में देखेंगे, गरीब इंसान चाह कर भी गलत नहीं कर पाता और अमीर इंसान बगैर चाहे भी गलती कर जाता है। उसकी मिसाल अगर समझना चाहेंगे, जो लोग गरीब उसके पास एक घर है, मान ले किसी लड़की से उसके नाजायज और गलत ताल्लुकात पैदा हो गए, वो घर में बुला भी नहीं सकता और किसी किस्म की गलती वो कर भी नहीं सकता कि सब कुछ ओपन है, जाहिर है।
अमीरों के पास मकानात अलग है, पैसे अलग है, गाड़ियां अलग है, घूमने फिरने के वसायल अलग है, बेहतर से बेहतर मोबाइल पर राबता कायम किया गया, घर वालों का अता पता नहीं चलता है, सारी हरकतें कर लेते हैं। या घर में भी आने जाने का जो सिलसिला शुरू होता, हर बच्चे का अलग अलग रूम दिया गया, उसके अलग अलग दरवाजे हैं, किसको बुलाया, दोस्त को बुलाया, स्टेशन के लिए बहाने बुलाया, पढ़ने के बहाना बुलाया, मुताला करने के लिए बहाने के बुलाया, किसी और बहाने से बुलाया। घर वाले सोचते हैं कि बच्चा बच्ची पढ़ रहे हैं वहाँ, लेकिन अंदर में क्या रंगरेलियाँ हो रही हैं, किस किस्म की खरमस्तियाँ हो रही हैं, कैसी बुराइयाँ पनप रही हैं, किस किस्म की बदअखलाकियाँ परवान चढ़ रही है, ये घर वालों को पता नहीं है। दो इंसान बैठे हरकतें कर रहे होते हैं। अलावा उसके आमतौर से जो मौजूदा दौर में माली एतबार से इंसान एक दूसरे को परखता है, माल है तो सब कुछ है, किसी से दोस्ती करना होगा उसके बाद अच्छी गाड़ी है कि नहीं है, किसी ताल्लुकात उस्तवार करने रहेंगे उसके बाद बेहतर बिल्डिंग मकान है कि नहीं है, उसके पास बंगलों है कि नहीं है, वो घुमाने के लिए उसके पास पैसे है कि नहीं है, वगैरह दालिक। आपने क्या फरमाया, मुझे गरीबी का डर नहीं है, अमीरी का डर है। क्योंकि जब फतूहात का सिलसिला शुरू होगा और मुल्क दर मुल्क फतह होते चला जाएगा, हर चार जानिब से मदीना में माल का बरखा बरसना शुरू हो जाएगा, तो माल मिलेगा, तो माल मिलने के नतीजे में इंसान के अंदर अय्याशियाँ पैदा होती हैं, बुराई के जज्बात परवान चढ़ते हैं और गलतियों के करने के इम्कान ज़्यादा पैदा होते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुझे इसका डर है। अब गौर कर लीजिए, बतौर ख़ास मुस्लिम मुल्कों का जायज़ा लीजिए। मुस्लिम मुल्कों में जब गुर्बत और नादारी थी, खूब अल्लाह अल्लाह करते थे, और जब उनके यहाँ फारगुल बाली आई, खुशहाली आई, या माल कमाने का धुन सवार हुआ, तो उन लोगों ने इस्लामी तशख़्स को भी बिगाड़ दिया, उसकी अलामती निशान और पहचान को भी मिटा दिया, जगह जगह पर बुरी हरकतों के अड्डे खोल दिए। सिनेमा हॉल का खुल जाना तो एक नई सी बात नज़र आती है, घर घर सिनेमा हॉल बना हुआ है। इंसान चीखता चिल्लाता है कि सऊदी अरबिया में सिनेमा हॉल खुल गया, खुला गलत किया, इसमें कोई शक को शुबा नहीं है, वो गलत गलत है, लेकिन अगर थोड़ा सा पैसा आपके पास आ जाए तो आप अरशे मौला पे पहुंच जाते हैं। आप भी अपने सिवा किसी को कुछ समझते ही नहीं है, आपके लिए भी तरीक़ेकार जो होता है और बुराइयों के जो इम्कान होते हैं वो किस तरह के होते हैं, आप अंदाज़ा लगा लीजिए, चाहे कोई भी करे। तो मुस्लिम मुल्कों के अंदर भी इस किस्म की बातें आई, माल के बहतात के नतीजे में एक बड़ा से बड़ा बेहतर से बेहतर मॉल खोला गया, आदमी वहाँ सामान खरीदने की गरज से जाता है और नीयत में बहुत सारा फतूर लिए रहता है। अलावा इसके माल होने के नतीजे में आदमी अय्याशियाँ भी करता है, माल की बुनियाद पर बुराइयाँ भी होती हैं, पैसा फेंको तमाशा देखो के उसूल के मुताबिक हरकतें भी होती हैं। किसी के पास माल नहीं है, उसको दिन में तारे नज़र आता है, बुराई करना कहाँ से सूझेगा, इल्ला है कि बुराई की कोई रास्ता वैसे मुयस्सर हो जाए, वरना मौजूदा दौर में बुराइयाँ माल से की जाती हैं। माल आपके पास है, एक से एक लड़का और लड़की आपके आगे पीछे दाएँ बाएँ घूमेंगे, और नतीजे के तौर पर जहाँ चाहिए ले जाइए और जिस चाहे उस तरह उसके इस्तेमाल कर लीजिए, जिस तरह चाहिए उसके साथ अपनी बदतमीजी का इजहार कर लीजिए, कोई परवाह नहीं है। लेकिन जब माल ख़त्म हो गया तो उसके बाद लात मार के जो लोग चले आते हैं, अब तुम्हारे पास माल ही नहीं, तुम क्यों रहेंगे तुम्हारे पास, ये सूरत हाल है। आपने इस सिलसिले में पेशीन गोई के तौर पर ये बात कही थी, मल फ़क्र अक्षाकुम अक्षा अलैकुम, तुम्हारे ऊपर फ़कीरी आ जाए मुझे इसका डर नहीं है, क्योंकि फ़कीरी तो अब आएगी नहीं, माल बढ़ रहा है, और अगर फ़कीरी भी आ जाए तो कम से कम तुम्हारे दीन बचा रहेगा, लेकिन तुम्हारे पास अगर माल का अंबार लग जाएगा तो माल के नतीजे में तुम दीन से फिर जाओगे। सल्लल्लाहु लिखा है कि गरीबी से दुनियावी कमी, दुनियावी खराबी पैदा होती है, तो अमीरी से दीनी खराबी ज़्यादा पैदा होती है, वो दीन के नाम पर भी उल्टी सीधी हरकतें हो जाती हैं। फिर क्या फरमाया, फतनाफसू व कमा तनाफसू हा, तुम उसी तरह एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश करोगे जिस तरह वो लोग बढ़ने की कोशिश कर चुके हैं। बढ़ना मतलब कुरान कहते हैं फ़ीज़ा लिख फली तनाफसिल मतनाफसूल, खैर के कामों में एक दूसरे से बढ़ना चाहिए। वो नमाज़ पढ़ता है, हम भी नमाज़ पढ़ेंगे, वो फजर में आता है, हम भी फजर में आएंगे, वो तहज्जुद पढ़ता है, हम भी तहज्जुद पढ़ेंगे,
मिजाज यह होना चाहिए। लेकिन यहाँ क्या फरमाया गया कि आदमी माल कमाने में दूसरे से आगे बढ़ता है, वो सीसी किया और इस तरह की हरकतें की, रात में उल्लू की तरह ताक झांक किया, किसी के बैंक पे नजर डाली और वहां से पूरा बैंक साफ कर दिया, रातों रात वो इंसान अरबपति हो गया, करोड़पति हो गया। दूसरा देखता है, अरे हमारे साथ घूमने वाला इंसान वैसा किया, हम पीछे कैसे रह जाएंगे। उससे लंबा फलांग लगाने की कोशिश करता है और उससे अंदाज से वो भी रातों रात करोड़पति बन जाने की कोशिश करता है। वो चाहे जिंदगी भर की कमाई किसी की ख़त्म हो जाए, किसी के सीने पर सांप लौट जाए, किसी की ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाए, उसकी फिक्र नहीं होती है। इंसान माल कमाने के लिए एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करता है। इलाहाबाद है वो हदीस, अगर याद रखिएगा तो एक समझने में आसानी होगी। आपने फरमाया अबू दाऊद वगैरह की रिवायत में है, माजी बानी जायानी उर्सिला फी गनमिन बे अफसद लहा मिन हिर्सिल मरे फिल माल व शर्फिल दीन ही। दो भूखा भेड़िया को बकरियों के रेवर में छोड़ दिया जाए तो उतना नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे दोनों भूखे भेड़िए जितना कि ये दो किस्म के लोग नुकसान पहुंचाएंगे। एक कौन? फिल हिर्स, माल का हरीस, माल का लालची, और दूसरा वशर्फ लदीनी, दीनी ओहदा और शराफत का लालची। कि ये दो किस्म के लोग उस भूखे भेड़िए से ज्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। यहां हदीस में भेड़िया गलत इस्तेमाल किया गया और भूखा भेड़िया गलत इस्तेमाल किया गया, फर्क समझिए। शेर को भूख नहीं लगती है, शेर नहीं अक्सर शिकार करती है, अगर उसका पेट भरा हुआ है वो शिकार नहीं करती, ठीक है, वो नुकसान भी नहीं पहुंचाता, नुकसान भी नहीं पहुंचाती, उसको कोई छेड़छाड़ करता है तभी नुकसान पहुंचाता। लेकिन भेड़िया की खसरत क्या है, वो किसी को देखेगा मारेगा, उसको भूख लगे कि ना लगे वो नुकसान पहुंचा देगा, भेड़िया की सिफत है, ये खसलत है। अब अगर किसी भेड़िया को भूख लगी हुई हो और उसके सामने से बकरियों का रेवर और गल्ला गुजर रहा हो, उस पर कितना नुकसान पहुंचाएगा। फरमाया माजी बानी जायान उर्सिला फी गनमिन, दो भूखे भेड़िए बकरियों के रेवर और गल्ला में छोड़ दिया जाए उतना नुकसान नहीं पहुंचाएंगे जितना ये दो किस्म के लोग नुकसान पहुंचाएंगे, एक तो माल का लालची और दूसरा दीनी शराफत का लालची। मतलब क्या हुआ? माल के लालच में इंसान बाप को ज़बह कर देता है, भाई को ज़बह कर देता है, माँ को मार देता है, बाप के सामने तारीख है, बेटी बाप को मार देता है, बीवी शौहर को मार देती है, वो सिर्फ माल के लिए। ये माल का लालची कितना खतरनाक होता है, उसको माल चाहिए, या फिर माल के शक को शुबा में इसके पास माल होगा, मार दिया कि भाई हमको माल लेना है। तो ये दुनियावी एतबार से माल का मामला हो गया। दूसरा, दीनी एतबार से या दुनियावी एतबार से किसी ओहदा मनसब का तलबगार बनता है बतौर खास, वशर्फ लदीनी, दीनी जमात का सरबरा बनेंगे, उसका सदर सेक्रेटरी बनेंगे, उसके नाजिम व अमीर बनेंगे। ये ऐसी खतरनाक चीज है कि इंसान की सारी इज्जतें खाक में मिला दी जाती है। फिर ओहदा मनसब की लड़ाई ऐसी चलती है जहां माल भी खत्म हो जाता और जहां जान भी चली जाती है। आपको ताज्जुब होगा सुनकर कि जिस तरह दुनियावी इलेक्शन होता है उससे खतरनाक और बदतमीजी के साथ इलेक्शन दीनी जमातों का होता है कि हम सदर बनेंगे, हम सिगरेटी बनेंगे, उसके लिए गुंडागर्दी का ऐसा इस्तेमाल होता है कि अलमान वल हफीस, अब सोच नहीं सकते। और इसी पर बस नहीं है, बल्कि किसी को नीचा दिखाने के लिए और अपने आप को सरदार और सरबरा बनाने के लिए वो किसी भी हस्ती इंसान गुजर जाता है। क्या फरमाया? माल का हरीस भी और दीनी ओहदा और मनसब का लालची भी उससे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है जितना भूखे भेड़िए नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
माल की गोया मजम्मत भी की और माल के मुतालिक पेशीन गोई भी सुनाई। हजरत अबू उबैदा बिन जर्रा माल लेकर आए थे, माल देने की खुशखबरी सुनाई, माल आया हम बांटेंगे, और ये पेशीन गोई कर दी। अभी तो शुरुआती दौर है, इस्लाम का फैलाव जितना होगा उसी एतबार से माल का आना जाना का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। तो फकीरी तुम्हारी कम दूर हो जाएगी, गरीबी तुम्हारी ख़त्म हो जाएगी, अब अमीरी का दौर दौरा शुरू होगा। लेकिन उस अमीरी के आने के बाद जो तुम्हारा दीनी नुकसान होगा तुम उसको सोच भी नहीं सकते हो। मैं उसकी संगीनी को भी महसूस कर रहा हूँ। वला कि नक्शा अलैकुम अंतुब सतालैकुम दुनिया, मुझे अभी डर लग रहा है कहीं तुम्हारे पर दुनिया खुशादगी के साथ ना आ जाए, फारुकुल बाली तुम्हारी ना हो जाए, खुशहाली तुम्हारे पास ना आ जाए। इसलिए इमाम बुखारी ने इस हदीस को इस बाब में लाकर लोगों के तवज्जुहात को मबजूल कराया कि माल अच्छी चीज़ भी है, कुरान ने उसको खैर से ताबीर किया है, लेकिन अगर उसके नाजायज़ इस्तेमाल किया तो उससे ज़्यादा शर और कोई चीज़ नहीं बनती है। इसलिए माल कमाओ, ज़रूर कमाओ, माल जमा भी करो, ज़रूर जमा करो, लेकिन माल की जो हुकूक है, हक़ुल लिस्साइल वल महरूम, मांगने वाले के भी हक़ है, और जो महरूम है जिसको कुछ नहीं दिया गया आपके सामने हैरान परेशान है उनके भी कुछ हकूक़ है। ये आम दिनों के हकूक़ हैं, और साल में एक मरतबा ज़कात देना तो एक अलग सी बात है। दूसरी हदीस, قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد فصلى على أهل أحد صلاته على الميت ثم انصرف إلى المنبر فقال إني فرت لكم وأنا شهيد عليكم وإني والله لأنظر إلى حوض الآن وإني قد أوتيت مفاتيح خزائن الأرض أو مفاتيح الأرض وإني والله ما أخاف عليكم أن تشركوا بعدي ولكن أخاف عليكم أن تنافسوا فيها। इमाम बुखारी फरमाते हैं कि हमसे एक कुतैबा बिन सईद ने बयान किया, वो कहते हैं कि हमसे लैस ने बयान किया, वो हजरत यजीद बिन अबी हबीब से रवायत करते हैं, और वो हजरत अबुल खैर से रवायत करते हैं, वो सहाबी रसूल उकबा बिन आमिर से रवायत करते हैं, कहते हैं हजरत उकबा बिन आमिर कहते हैं अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खरज यौमन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन अपने घर से निकले, फसल्ला अला अहली उहद सलात वलिल मय्यित, फिर आपने उहद वालों के लिए वैसी दुआ की या वैसी नमाज पढ़ी जिस तरह मय्यित पे नमाज पढ़ी जाती है, सुम्मन सरफ अलल मिंबर, फिर आप मिंबर पे चढ़ गए, फकाल और कहा इन्नी फरतुल लकुम, सुनो मैं तुम्हारा पेश रहा हूँ, तुमसे आगे जाने वाला हूँ, वाना शहीद अलैकुम, और मैं तुम पर गवाह भी हूँ, वइन्नी वल्लाही लअन्ज़ुरु इला हौज़िल आन, और अल्लाह की कसम मैं अभी अपने हौस को देख रहा हूँ, वइन्नी कद ऊती तो मफातिह खज़ाइनिल अर्द, और मुझे ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ अता की गई, दूसरी बात है और मफातिह अल-अर्द या ज़मीन के ख़जाने हमें दिए गए, एक रवायत एक लफ्ज़ है ज़मीन के ख़जानों की कुंजियाँ दी गई हैं, दूसरे में है कि ज़मीनों की कुंजियाँ दी गई हैं, और उसके बाद क्या फरमाए वल्लाही व इन्नी वल्लाही मा अखाफ़ु अलैकुम अन तुशरिकू बादी, अल्लाह की कसम अब मैं अपने बाद इस बात का डर महसूस नहीं करता हूँ कि तुम मेरे बाद शिर्क करने लग जाओगे, मुझे डर नहीं है, क्योंकि तुम शिर्क नहीं कर सकते हो, मुवहिद हो, मुझे डर नहीं अब कि तुम शिर्क करोगे, लेकिन वला किन्नी अखाफ अलैकुम अन तनाफसु फीहा, लेकिन मुझे डर यह है कि तुम्हारे पास माल ज़्यादा होगा और आपस में एक दूसरे से हसद करोगे। इस हदीस में भी बहुत सारी बातें बयान की गई, याद रखिएगा हजरत उकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कहने के मुताबिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, कहाँ से निकले, घर से निकले, मस्जिद नबी में तशरीफ लाए, मस्जिद नबी में आकर आपने बाज़ाब्ता नमाज जनाजा पढ़ी, क्या फरमाया फसल्ला अला अहले उहुद सलातहु अलल मय्यित, जिस तरह मय्यित पर नमाज पढ़ी जाती है उसी तरह आपने अहले उहुद पर नमाज पढ़ी। उहुद में 70 शहीद सहाबा इकराम दफन किए गए,
जो जंगे उहद में शहीद हो गए थे मुसलमानों की इश्तिहादी गलती के नतीजे में, आपने मना किया था कि इस पहाड़ी को छोड़ना मत, जबलुर रुमात उसे कहा जाता, छोटी सी पहाड़ी है, उहद की पहाड़ी तो बड़ी लंबी है, बगल में एक छोटी सी पहाड़ी है, इसको छोड़ना मत क्योंकि इसके पीछे दुश्मन हमला करने के लिए तैयार है। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को 50 तीर अंदाजों के साथ मुतय्यन कर दिया, यहीं रहना, हटना मत, चाहे हमारे साथ जैसा बर्ताव हो जाए इसको छोड़ना मत। लेकिन जंग जीतने में आ गई, सहाबा किराम माल गनीमत जमा करने में आ गए, अब उन साहबा ने देखा कि सब तो मामला ख़त्म हो गया, अब तो माल जमा हो रहा है, चलो हम लोग भी चलते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने मना भी किया लेकिन वो रुके नहीं, 10-12 वहाँ बचे बाकी सब चले आए, तकरीबन 40-42 अफराद वापस आ गए। उसी दौरान हज़रत खालिद बिन वलीद जो भी मुसलमान नहीं हुए थे उसी पहाड़ी के दर्रे से दाखिल हुए और पीछे से हमला कर दिया, नतीजे में जीती हुई जंग हारने में तब्दील हो गई। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक भी शहीद हुए, आपके सर में खौत की कड़िया भी चुभ गई, कई 70 सहाबा शहीद भी कर दिए गए, यहाँ तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की खबर फैला दी गई, अफवाह फैला दिया गया, वगैरह वगैरह। क्या फरमाया, खरज यौमन फसल अला अहलि उहुद सलातहु अलल मय्यित, जिस तरह मय्यित पे नमाज जनाजा पढ़ी जाती है वैसे ही आपने अहले उहुद के लिए मस्जिद नबी में नमाज जनाजा की तरह दुआ की। एक तो जनाजा की नमाज पढ़ दिया, कुछ लोगों ने कहा सिर्फ जनाजा, जिस तरह मय्यित पे दुआ की जाती है वैसे दुआ कर, इसके बाद लोगों ने कहा कि गायबाना नमाज जनाजा का ये सबूत है कि मस्जिद नबी में आपने उहद के शहीदों के लिए नमाज जनाजा पढ़ी, वो तो उहद के मैदान में दफन है लेकिन मस्जिद नबी में उनके लिए आप नमाज पढ़ रहे हैं, इसका मतलब है गायबाना जनाजा पढ़ा जा सकता है। सुम्मन सरफ इलल मिंबर, नमाज से फारिग हुए या दुआ से फारिग हुए, अब मिंबर पर फरोकश हुए, जलवा अफरोज हुए, मिंबर पर जाने के बाद जो आपने बयान किया उसे याद रखिए। फ़क़ाला इन्नी फ़र्तुल्लकुम, ऐ लोगो सुन लो मैं तुमसे पहले जा रहा हूँ। ऐसा लग रहा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह एहसास दिलाया गया, गैब से खबर दिलाई गई, आपको बताया गया कि आपके चल चलाओ का वक्त है, तो आपने उम्मत के सामने बयान किया इन्नी फ़र्तुल्लकुम, मैं तुमसे पहले जा रहा हूँ। एक तो मौत का, दूसरा क़्यामत जब उठाया जाऊँगा तो फिर हौद कौसर के पास मैं तुमसे पहले से मौजूद रहूँगा। ठीक है, वाना शहीदुन अलैकुम, और मैं तुमको देख रहा हूँ या मैं तुम्हारे पर गवाह रहूँगा। एक बात ही मैं तुमसे पहले जा रहा हूँ, दूसरी बात मैं तुम्हारे सिलसिले में गवाही भी दूंगा, अच्छे हो कि बुरे हो, तुम्हारी बात मानी जाए कि नहीं मानी जाए, तुम जन्नत के मुस्तहिक हो कि नहीं हो, इस सिलसिले में हम तुम्हारे लिए गवाही भी दे सकते हैं, तुम्हारी निगहबानी भी करते हैं, तुम्हारी गवाही भी देंगे। وَإِنِّي وَاللَّهِ لَأَنْظُرُ إِلَى حَوْزِ الْآنِ, और अल्लाह की कसम मैं अभी देख रहा हूँ कि मेरा हौज लगा हुआ है, जन्नत में एक हौज है, एक नहर है जिसका नाम है हौज कौसर, उसी जन्नत से क्यारी निकाल कर मैदान महशर में लाया जाएगा, उसका नाम है हौज कौसर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ रहेंगे और अपने दस्त मुबारक से अपने मुत्तबईन को, मानने वालों को, इत्तबा करने वालों को जमजम का पानी, वो कौसर का पानी पिलाएंगे, हौज कौसर का पानी पिलाएंगे। हदीस है कि वो दूध से ज़्यादा सफ़ेद है, बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा है, शहद से ज़्यादा मीठा है और मुश्क अंबर से ज़्यादा खुशबूदार है, वगैरह वगैरह। अनगिनत तादाद में प्याले और कटोरे या गिलास वहाँ रखे होंगे और उम्मत के अफराद वहाँ आएंगे, वहाँ से पिएंगे। जो एक मर्तबा एक गिलास उस कौसर के नहर का या हौज कौसर का पानी पी लेगा, लम यज़म हत्ता यदखुल जन्ना, जब तक वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा उसको प्यास नहीं लगेगी। क़यामत के दिन 1000 साल के बराबर का होगा, अब अगर शुरू दिन में उसको पिला दिया गया वो 1000 साल तक उसको प्यास ही नहीं लगेगी, उस पानी की खसूसियत है। तो क्या फरमाया, वल्लाहि लअन्ज़ुरु इला हौज़िल आन, मैं अभी अपने हौज को देख रहा हूँ। सुलेमान ने साबित किया है कि वहाँ का दुनिया भी तैयार है और अल्लाह तबारक व तआला ने हौज कौसर को भी तैयार करके रखा है, जन्नत से एक नहर निकाला, जन्नती नहर से एक
कैनन निकाला और एक चश्मा जारी करा दिया और वो मैदान महशर में होगा, जिसके ज़रिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुत्तबईन को पानी पिलाएंगे। ये बात याद रखिएगा, वो हदीस याद कर लीजिए। क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर पर रहेंगे, कुछ लोग आ रहे होंगे और फरिश्ते उन्हें भगा रहे होंगे। आप चिल्लाएंगे उसे हाबी उसे भी आने दो, मेरे मानने वाले मेरे मानने वाले। तो फरिश्ते कहेंगे इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादक, ऐ नबी आप नहीं जानते हैं कि आपके बाद इन लोगों ने आपके दीन में क्या क्या नई नई चीज़ें मिला दी थी। भाई नमाज रोज़ा तो किया था, आधा वजू उसके झलक रहे हैं, जिस्म के वो हिस्से जो सजदे में लगते हैं वो चमक रहे हैं, गुर्रम मुहज्जिली, जिस तरह सादा काला जानवर के बदन पे कुछ इस तरह की रंगे हों तो दूर से पहचान ले जाते। तो आज़ाए वजू, वजू के वो हिस्से जहाँ वजू में धुले जाते या इस्तेमाल होते मसा किए जाते, या सजदे के वो हिस्से जो सजदा में ज़मीन पे टिकते हैं, जमीन जिस्म के वो हिस्से जो सजदा में ज़मीन पे टिकते हैं, दोनों हाथ हैं, दोनों घुटना, दोनों पैर हैं, नाक और पेशानी है, ये सब चमक रहे होंगे। उस चमक से मैं अंदाज़ा लगा दूँगा कि मेरी उम्मत के लोग आने दो, लेकिन फरिश्ते उसे बाएँ तरफ का रास्ता दिखाएंगे, इधर जाओ। फिर पूछें क्यों नहीं आने दे रहे हो, तो कहेंगे उससे अभी उससे भी तो मेरे मानने वाले हैं ना। बोला नहीं नहीं इन नकल है तदरी महद सुबादक, आप नहीं जानते हैं आपके बाद क्या क्या नई नई गुलछर्रे उड़ाए थे, नई नई बिदतें निकाली थी। तो आप क्या फरमाएंगे, सोहकन सोहकन लिमन बदल दीनी, सोहकन सोहकन लिमन गैर आबादी, जिसने मेरे दीन में तब्दीली की, जिसने मेरे दीन में किसी किस्म का फ़र्क डाल दिया, हटाओ मेरी नज़रों से। तो हौज़े कौसर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशीन गोई कर रहे हैं, मैं हौज़े कौसर पर पहले से रहूँगा, मैं तुम्हें ताक झांक भी करूँगा, मेरी उम्मत के लोग आ रहे हैं, मैं तुम्हें निगरानी भी करूँगा, निगहबानी भी करूँगा, फिर तुम मेरे पास आओगे मैं तुम्हें हौज़े कौसर से पानी पिलाऊँगा। उसके बाद एक जगह पर यह भी है, फला तसव्विद वजही, ये लोगों कल क़यामत के दिन मेरे चेहरे पर कालिक मत बनना, मैं तुम्हें उम्मती कह के पुकारूंगा और फरिश्ते कहेंगे आपकी उम्मती नहीं है, तो इस तरह से मैं शर्मिंदा हो जाऊंगा। तो जो लोग दीन में नई नई बिदतें निकालते हैं और इस किस्म की उल्टी सीधी हरकतें करते हैं, वो दर हकीकत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार तो करते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शर्मिंदा करने वाले आमाल करते हैं। क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कहेंगे मेरे मानने वाले, फरिश्ते बिल्कुल नहीं आपके मानने वाले, जो ऐसा हरकत करते हैं, घर से बात है शर्मिंदगी तो होगी। क्या फरमाया, मेरे चेहरे पर कालिक मत मलना। तो हौज़े कौसर मौजूद है, हौज़े कौसर से पानी पिलाया जाएगा, उसके बाद क्या फरमाया सुनो, वइन्नी कद ऊती तो मफातिहा खज़ाइनिल अर्द, यकीनन मैं जमीन के खदानों की कुंजियां अता किया गया हूं। मतलब क्या है, माल का बोहतात होने वाला, फरावानी होने वाली। दूसरा क्या है, ऊती तो मफाद दिया लर्द, जमीन की कुंजी दे दी गई, मुल्क है, मतलब यह है मुल्क पर मुल्क फतह होता चला जाए, हमारे कब्ज़े कुदरत में होगा, यानी मुसलमानों के जेर नगी बहुत सारे ममालिक आ जाएंगे। उसके बाद जो बात बयान की, वइन्नी वल्लाहि मा अखाफ अलैकुम अन तुशरिकू बादी, अल्लाह की कसम मुझे डर नहीं है कि तुम मेरे बाद शिर्क करोगे। क्यों, अकीदे की मजबूती तुम्हारे पे इतनी है, तुम शिर्क नहीं करोगे। यकीनन जो लोग शिर्क करते हैं वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुस्न ज़न के खिलाफ करते हैं। आपने उम्मत पर हुस्न ज़न का ख्याल किया कि मेरी उम्मत के अफराद शिर्क नहीं करेंगे, मगर अफसोस की बात है कि उम्मत ने आपके तमाम हुस्न ज़न को तार तार करके रख दिया। दूसरी बात क्या फरमाई, वलाकिन्नी अखाफ अलैकुम अन तनाफसु फीहा, लेकिन मुझे डर लगता है कि तुम इसमें तनाफुस करोगे, एक दूसरे से बढ़ने के जज्बा के साथ एक दूसरे से लड़ोगे, मारपीट करोगे, दंगा फसाद करोगे। अब गौर कर लीजिए, मुसलमानों के दरमियान खाना जंगी कितनी है, मुस्लिम ममालिक के दरमियान आपस में तालमेल नहीं है, वो तो बहुत दूर की बात है, ख़ानदान में तालमेल नहीं है, बाप बेटा में तालमेल नहीं, भाई भाई में तालमेल नहीं है, थोड़ा सा माल का मसला खड़ा होता है आपस में दस्तगीरी वाले लोग हो जाते हैं, खूनरेजी तक की नौबत आ जाती है, बाप ने किसी बेटे को कुछ ज़्यादा दे दिया, दूसरे की तरफ से शिकायत होना शुरू हो जाती है, अब उसके दर पे हो गया, क्यों ऐसा किया, तुमको ज़्यादा क्यों मिला,
हमको क्यों नहीं मिला। इस तरह के फसादात बरपा होते हैं माली एतबार से। क्या फरमाया, वलाकिन यखाफ अलैकुम अन तनाफस फीहा, लेकिन मुझे डर है कि तुमको माल ज़्यादा मिलेगा तुम इसमें एक दूसरे से हसद करोगे। इससे पहले बात आ चुकी है, उस मामूली से माल के लिए बीवी बच्चे अपने माँ बाप को ज़बह कर देते हैं, भाई भाई को मार देते हैं। एक बाली ज़मीन के लिए कितनों की कत्ल की कैफियत पैदा होती है और कितने दिनों तक कोर्ट कचहरी का इंसान चक्कर लगाता रहता है, उससे कहीं ज़्यादा पैसे सर्फ हो जाते जितने उस ज़मीन की कीमत नहीं हो सकती है। माली एतबार से जब फरावानी आती है तो आदमी का जहन में रुगनत पैदा हो जाती है, शरकशी आती है, फिरौनीत आती है, हामानियत आती है, कारूनीत आ जाती है। तो मन में सोचता है कि जब हमारे पास माल है तो हम सब कुछ कर लेंगे, लेकिन उसे समझ में नहीं आता कि इंसान पर भी मौत का गलबा होता है तो माल के भी तलफ होने का ख़तरा रहता है, वो भी तबाह बर्बाद हो सकता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माल के कमाने से मना नहीं किया, माल की निगहबानी करने का हुक्म दिया है और माल का जायद इस्तेमाल करने की ताकीद की है। माल के हुसूल के लिए एक दूसरे को खूरेदी करने और हसद करने और दंगा फसाद करने से मना फरमाया है और आपने खदशे का इजहार किया, हमको लगता है कि शायद ऐसा होगा और वही हो रहा है। देखिए शुरू से सिलसिला शुरू हो गया, सहाबा जैसी अजीम शख्सियत के दरमियान भी शैतान ने और इंसान नुमा शैतान ने इस किस्म की बातें डाल दी, वहाँ भी माल के अतबार से परेशानी आई और आपस में जंग और कत्ल क़ताल तक की नौबत आ गई, और मनसब के लिए इस किस्म की बात आई। अल्लाह चूँकि उनके लिए आम माफ़ी का ऐलान कर चुका है, सर उनके बारे में कुछ बोल भी नहीं सकते, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रिज़वानहु का सर्टिफिकेट दे चुका है। जो मुशाजरात सहाबा है, जो सहाबा इकराम में के आपस में इख्तलाफात हैं, हम उस पर कुछ बोल नहीं सकते, हमें बोलने से मना किया गया। तिल्क उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलून अम्मा कानू यामलून। एक जमात थी जो गुजर चुकी, उनके नेक बद की जिम्मेदारी उनके सर है, न उनके बारे में आपसे पूछा जाएगा न आपके बारे में उनसे पूछा जाएगा। इसलिए हम चूँकि कुरान ने उन्हें बेहतरीन सर्टिफिकेट दिया है और दीन की तबलीग के लिए और उसके फ़रोग के लिए उन्हें बड़ी मेहनतें और कुर्बानियाँ दी हैं, इस मुनासबत से हम उनके ममनून मशकूर हैं कि उनके ज़रिए से दीन हम तक पहुँचा है। हम उनके ख़िलाफ़ ज़बान लान तान का इजहार नहीं कर सकते हैं, बल्कि उनके लिए दुआ कर सकते हैं कि रब्बना ग़फिर लना वलिख़वानिल्लज़ीना सबक़ूना बिलईमान वला तजल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। अरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते हदीस कुरान को समझने की कोशिश कीजिए और जिन खराबियों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोकने की कोशिश की है उससे रुक जाइए, और जिन अच्छाइयों करने का हुक्म दिया गया है उन अच्छाइयों को हासिल करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह हमें भी, आपको भी और जुमला मुसलमानों को भी किताब सुन्नत की रोशनी में अकीदा अमल बजा लाने की तौफीक मरहमत फरमाए। आमीन। मैंने शुरू में आपसे कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्ने ज़न का इजहार फरमाया, अच्छा गुमान रखा कि जिस तरह मैंने इस्लामी तालीमात और तौहीद बता दिया तो सहाबा इकराम तो शिर्क तो नहीं किए, इसमें कोई शक नहीं है। वो मौजूदा दौर के ज़माने के लिए था कि सहाबा इकराम तो शिर्क नहीं किए। अब सहाबा इकराम के बाद के दौर का मामला है, तो जिस तरह दीनी माली एतबार से इंसान एक दूसरे से बढ़ने का मामला किया, दीनी दुनियावी एतबार से और दीनी एतबार से भी एक दूसरे से घुल मिल गए, वरना वो सहाबा की जमात के सामने चूँकि बात बयान की है तो सहाबा की किसी जमात में से किसी फ़र्द ने शिर्क नहीं किया अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात है, आज भी मुस्लिम मुल्कों में जहाँ उससे वो ख़ास इलाका है वहाँ इंसान बेनमाजी होता है, बदकार होता है, उल्टी सीधी हरकतें करता है, लेकिन शिर्क को बड़ी नफरत की निगाह से देखता है, तौहीद परस्त होता है। इस मुनासिबत से इस चीज़ का इज़हार किया गया। रहा बातिल फ़िरकों का ये कहना कि हम इस तरह से बातें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में तो गलत बात बयान की गई है, तो उनका ये गलत नज़रिया है। चूँकि आप एक इंसान हैं, आपने अपनी समझ के मुताबिक कहा कि उम्मत के लोग ऐसा कर सकते, लेकिन बाद में क्या कहा, मुझे डर है कि तुम उसमें तनाफुस करोगे, हद यानी एक दूसरे से बढ़ने की कोशिश करोगे। जब माल की मोहब्बत इंसान के अंदर आती है वो सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाता है। तो शिर्क से रुकने की बात की, क्या मुझे डर ज़्यादा नहीं कि तुम शिर्क मुब्तला हो जाओगे, और वाकई किसी सहाबी ने शिर्क मुब्तला कभी नहीं हुए अल्हम्दुलिल्लाह, वो दीन पर कायम रहे। बल्कि उसके बाद का ज़माना भी रहा, ताबीन और तबा ताबीन का ज़माना भी रहा, शिर्किया से वो बहुत कोसों दूर थे। ये बाद में जब जिस तरह फैलता चला गया और आबादी बढ़ती चली गई तो ज़माने जहालत की
जाहिलियत वाली बातें भी आती चली गए उसकी तरफ इशारा है।